नमस्कार। आज की रेसिपी है सीम आलू भजा या सीम की फली और आलू और हरी प्याज के साथ बनाया गया है भाजी। खूब स्वादिष्ट है, बहुत कम तेल में भी बनाया गया है। अभी तक अगर हमारा चैनल OFD जयंतीस किचन को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप पहले सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे सुंदर सुंदर रेसिपी के लिए। इस सीम आलू भजा को हम भुने जीरे मिर्ची पाउडर देकर बनाएंगे। मसाला इसमें कुछ ज़्यादा नहीं डलेगा। एक भारी तले वाली कढ़ाई की आवश्यकता है, क्योंकि हम जब कम और ज़्यादा करते हैं टेम्परेचर, तब ये कढ़ाई मेंटेन करता है अपना टेम्परेचर। यहाँ 300 ग्राम बीन्स लिए, एक आलू लिए हैं, हरा प्याज कुछ लिए हैं। पहले इस सीम के फली को हम धोकर अच्छे से रख लेते हैं। अब इसको दोनों तरफ पकड़ के खींच लेते हैं। इसकी जो धागा है खींचकर हम निकाल लेते हैं और छोटे छोटे टुकड़े में सीम की फलियों को काट लेते हैं। अब ये सारे फलियों को काट कर हमने रख लिए हैं। यहाँ हमने एक लोहे की कढ़ाई लिए हैं। 1 चम्मच सरसों का तेल डालकर इसको तेज आंच पे गरम कर लेते हैं तेल को। जैसे ही तेल गरम होता है, हम यहाँ धीमा कर लेंगे गैस और पंचफोरन आधी चम्मच, एक सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और चटकने के लिए इंतजार करेंगे। अब फली डालते ही गैस को यहाँ आंच हम तेज कर लेंगे। अब इसको फलियों को डालकर मिला लिए। यहाँ अब हम आलू और हल्दी और नमक डाल देंगे। डालकर हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। नमक डालकर ये सभी सब्जियों को हल्दी और नमक के साथ मिला लिए। अब यहाँ हम 2 चम्मच पानी डालेंगे, क्योंकि बहुत कम तेल में हम बना रहे हैं और सीम को फली को भी पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसीलिए हम 2 चम्मच पानी डालें और अच्छे से मिला दिए और ढककर इसको धीमी आंच पे यहाँ 3 मिनट तक पकाना है। 3 मिनट के बाद अब दोबारा इसको चला लेते हैं ढक्कन निकाल कर। अब यहाँ हम हरे प्याज जो रखे हैं काट कर डाल देते हैं और इसे भी अब अच्छे से मिला लेते हैं प्याज डालकर। अब यहाँ हम इसको ढक लेंगे और धीमी आंच पे इसको और 2 मिनट पकाएंगे, क्योंकि ये प्याज को भी थोड़ी पकना है। 2 मिनट हो गया है, हम देखते हैं। अब ये हो गया। हमने प्याज इसलिए देर में डाले क्योंकि ये आलू और सीम के साथ ज़्यादा पक जाएगा, इसीलिए हम इसको बाद में डालें और ये प्याज खूब मीठी स्वाद देगा, थोड़े से कच्चा रहेगा तब। अब इस भाजी को हम लगातार चलाते हुए मध्यम आंच पे फ्राई करेंगे। 1 मिनट अंतराल में हम इसको बीच बीच में चला लेंगे। ऐसे 5 मिनट इसको हमें अच्छे से फ्राई करना है। हो जाएगा 5 मिनट के बाद हमारे ये भाजी तैयार। अब भुने जीरा मिर्ची के पाउडर डालते हैं और गैस को बंद करते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद हम इसको अब तैयार हो गया है हमारे सीम आलू भजा। खूब स्वादिष्ट है, बहुत कम तेल में भी बनाया गया है। आप इसको साइड डिश की तरह पर यूज कर सकते हैं, चावल के साथ, आप रोटी पराठा के साथ भी यूज कर सकते हैं। आप लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं। ये हम पखाल के साथ खाते हैं और चावल के साथ भी खाते हैं, रोटी के। ऐसे स्वादिष्ट रेसिपी को आप जरूर ट्राई करना। उड़िया सीम आलू भजा बनके तैयार है। धन्यवाद।